पेडिट्रिशियन डॉक्टर अजीत सहाय हमारे साथ हैं। इनसे सीधे बातचीत करते हैं। रांची और झारखंड में किस तरह से अब डील कर रहे हैं पेशेंट्स को ये लोग, क्योंकि अब जो है बदले हालात है। बहुत सारे कफ सिरप जो है वो बैंड हैं। झारखंड सरकार ने भी एडवाइजरी जारी किया है 3 कफ सिरप को लेके, और पेडियाट्रिक्स के साथ ये मैंडेटरी है, चूंकि वो टैबलेट स्वालो नहीं कर सकते हैं तो उन्हें लिक्विड ही देना पड़ता है। तो ऐसे में कैसे डील कर रहे हैं, इनसे सीधे बातचीत करते हैं। सर, कैसे आप लोग अभी इस सिचुएशन में डील कर रहे हैं और क्या सेफ है, क्या अनसेफ है? पेरेंट्स क्या बोल रहे हैं? पेरेंट्स भी क्या स्केप्टिकल है? उनको भी लग रहा है कि कफ सिरप जो है वो नहीं लिखा जाना चाहिए। अभी का जो माहौल है, खास करके ये जो कोल्ड ड्रिफ्ट के नाम से जो दवा आई, फॉर्चुनेटली झारखंड में नहीं थी, हाँ, लेकिन ये कहीं से भी जब ये न्यूज लोगों के बीच आया, हाँ, समाचार पत्र हो या मीडिया चैनल के द्वारा, तो लोगों में एक खौफ हो गया कि कफ सिरप पीने से कैसे डेथ हो सकता है। हाँ, लेकिन ये पेरेंट को भी नहीं पता रहता है कि वो मेडिसिन अगर डॉक्टर ने लिखा तो ठीक होगा, उन्होंने पिलाया। लेकिन डॉक्टर को भी ये शायद नहीं पता था पहले से, इसलिए कि वो लाइसेंस्ड है उस स्टेट में जो गवर्नमेंट ने खुद ही लाइसेंस दिया है हाँ, दवाओं को सेल करने के लिए, हाँ, जो कि गवर्नमेंट के लाइसेंस के बिना कहीं भी किसी भी स्टेट में मेडिसिन की बिक्री नहीं हो सकती है, ठीक है। चाहे वो पैरासीटामोल हो या कोई कैंसर की दवाई हो। हाँ, नंबर 1। हाँ, नंबर 2, अब के हालात में क्या है कि जो सेफ मेडिसिन है एज के अनुसार, हाँ, वो भी देने में अब पेरेंट थोड़ा डरने लगे हैं कि ऐसा तो नहीं कि ये कुछ हो जाएगा। हाँ, तो इस कंडीशन में उम्र के अनुसार जो रिकमेंडेड है मेडिसिन, उसी का चयन डॉक्टर करते हैं, अच्छा, खास करके बच्चों के डॉक्टर। हाँ, बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सी दवाइयां उम्र में, जैसे बहुत छोटे बच्चा है तो कुछ दवाइयां नहीं दी जाती हैं, दवाई ही नहीं दी जाती है। हम लोग दवा नहीं देते हैं। बहुत ऐसा केसेस है उम्र के अनुसार। उसमें हम लोग कहते हैं कि हाइड्रेशन पर आप ध्यान दीजिए, नेबुलाइज कीजिए, मशीन से जो भाप देना होता है वो सेफ होता है। तो बहुत बार पेरेंट को भी विश्वास लेना पड़ता है कि डॉक्टर ने तो दवा नहीं लिखी, उन्हें तो बताया कि पानी पिलाओ, भाप दिलाओ, बहुत हुआ तो नेचुरल ड्रॉप डालो घर पे, तो करें क्या? तो ये परीक्षा होती है पेरेंट के लिए भी, डॉक्टर के लिए भी। थोड़ा सा विश्वास करना होता है डॉक्टर के ऊपर कि उनके पास जो भी दवा दे रहे हैं डॉक्टर, उसको कुछ असर करने में जो समय लग सकता है, 72 घंटे, 48 घंटे, 96 घंटे, उतना समय देना चाहिए। और कॉम्बिनेशन की अगर बात है तो बहुत झारखंड के लिए अच्छी बात है कि वो कोल्ड ड्रिंक हमारे झारखंड में नहीं है, इसलिए कि उसकी मार्केटिंग नहीं होती है यहाँ पे। लेकिन अब चूंकि सजग हो जाना पड़ता है दूसरी मेडिसिन के प्रति भी, तो सरकार इस पर बहुत आवश्यक कदम उठा चुकी है, और उस बहुत जगह सैंपलिंग भी उन लोगों ने किया है कि ऐसा कुछ भी पदार्थ अगर केमिकल ऐड किया हुआ है तो उसके सैंपलिंग लैबोरेटरी से कंफर्म हो जाएगी, अगर तो वो बैन हो जाएगी। तो एहतियात के तौर पर हम लोग जो डॉक्टर्स के ग्रुप हैं, बच्चों के डॉक्टर, एक IAP का भी जो हम लोग का एक ग्रुप होता है, प्लेटफॉर्म, इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स, इसमें भी बहुत सारी जगह से हम लोगों को कौन सी दवा रिकमेंडेड है उम्र के अनुसार वो हम लोग दवा लिख सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि जो मन में आया उसी को लिख दिया और डॉक्टर को जानकारी ही नहीं है कि दवा उस बच्चे के लायक है या नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सब सावधानी बरता जाए, एकदम सावधानी बरतनी है। कोई भी विशेष परिस्थिति हो तो इमीडिएट हॉस्पिटल के तरफ ही रुख करना चाहिए, जहां पर सारी सुविधा मौजूद है, जो वेल इक्विप्ड हॉस्पिटल है। ऐसा नहीं कि वो किसी से पूछ लिया, दवा दे दिया, जो हम अक्सर हम लोगों क्या होता है, स्पेशली मेडिकल काउंटर से जाकर दवा ले लेना, दवा दुकान काउंटर से, वो बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। इसलिए उनको नहीं पता है, उनको दवा का नाम पता है और उनके काउंटर पर रखा हुआ है, उनको सेल करने का अनुभव है, सेल कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर, बिना प्रिस्क्रिप्शन के उनको कुछ दवाइयों को छोड़कर सेल करने की अनुमति नहीं है। ठीक है सर, हमसे बात करने के लिए बहुत धन्यवाद।
डॉक्टर अजीत साहब, साफ तौर से करना है कि इंडियन एकेडमिक्स ऑफ पेट्रियाटिक जो है तमाम चीज़ों पे निगाह रखी हुई है और ऐसे हालात में पेरेंट्स जो हैं उनको विश्वास करना होगा डॉक्टर्स के ऊपर, और डॉक्टर्स भी विश्वास के साथ इस सिचुएशन से डील कर रहे हैं। जो सेफ ड्रग है वो एडमिनिस्टर किया जा रहा है, बहुत सारे केसेस में दवा नहीं भी दी जा रही है। तो वैसे सूरत में भी पेरेंट्स को विश्वास करना होगा। डॉक्टर्स अगर बोल रहे हैं कि आप नेसल ड्रॉप दें, हाइड्रेट करें बच्चों को, न्यूबलाइज करें, उसी हिसाब से चलना है। झारखंड के लिए अच्छी बात यह है कि जो भी बैंड ड्रग है, केंद्र सरकार ने जो भी निर्देश दिए हैं उसकी मार्केटिंग झारखंड में नहीं होती थी। बावजूद इसके इन परिस्थितियों में सेफली ट्रेड किया जा रहा है डॉक्टर्स के भी तरफ से, और पेरेंट्स जो स्केप्टिकल हैं उनके भी कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने की जरूरत है, जिससे कोशिश की जा रही है डॉक्टर्स के तरफ से। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची, आज तक।